ये भाई हूँ जुत्तियों की दुकान पर बैठा है। खेड़ी खेड़ी कहते पे अपनी ईद की शॉपिंग। केड़ा कलर चंगा है भाई? गिट्टे वाली मीह वाल दी मशहूर। चाचा साडा लाला है, ये दुकान है भाई कलूर कोट। ये जी मियाँ की मशहूर दुकान है जी। ये अपने मशहूरी वास्ते रेट भी ठीक होंगे बई दुकान वालों शहर पूरे शहर में रेट घट होंगे ठीक होंगे इसका काम भी चंगा होंगे। ईद वास्ते जुत्ती थों गिनते पे ते सारे 5-6 दोस्त भी वो भी थों गिनते पे। चाचा खेड़ी का क्या रेट है आजकल? बस जेड़ा ना असा अगला खुश कर लाल कुल खड़ने पैसे जा कौन खड़ने ना जेड़ा जितने घाटे का आखर उतने ज्यादा मुनाफा दीसी जा इंडिया देखे नहीं थोड़ा मुनाफा देसु गा घाटे आसु ज्यादा मुनाफा जा इंडिया देखे नहीं इंडिया दे करे असे पे ईद दी दुकान ते शॉपिंग करने आए बैठे हैं। खेड़ी गिनते पे ते तुसा भी आओ दुकान चेक करो ते खेड़ी भी गिन वञो। कलूर कोट की दुकान है जी, बड़ी मशहूर दुकान है। ना के चाचा? अलाबाग की दुकान जी। ये भाई चेक करो आगे रेट चेक करके दोबारा के लेना किसी को चेक करो दोबारा सारे को लोगों को लगाम पड़ी अच्छी जुती होती इतनी जुती का लगाम नालू अच्छी होती पूरे का लगाम भी इधर नाल रेट चेक करो काम चेक करो ते अपनी मर्जी से बढ़ाओ कि शायद दे वैसे उन्या बन सी। खैर जी।